स्क्रीन। इज इट विजिबल? यस सर। या तो लेट्स स्टार्ट। So yesterday we have seen regarding the IPO, entire things regarding the IPO, what's an IPO and all. Okay. So IPO means initial public offering. Yeah, initial public offering. So whenever that company is offering the share for the first time, okay, so that is called as the IPO, and that takes place in a primary market. Are you getting it? Okay. Keep in mind, in primary market, NSE and BSE doesn't come in picture. They don't come in picture. Okay, so IPO means what is initial public offering, whenever that company is offering share for the first time. So that comes in a primary market, and whenever it's the primary market means what, here we are buying shares directly from a company. We are buying the shares directly from the company. Okay, and in primary market we can just only buy, we cannot sell. Okay, if you want to sell, you have to just wait that particular share get listed on the NSE or the BSE, that is on a stock exchange. Okay, and after that you can sell it to you can sell. But whenever you sell it in a secondary market, keep in mind you are not selling back to the company, you are selling to some individual, okay, those who are required that particular shares. Okay, so once again, whenever it's the IPO, we are taking from the company, that is for the first time you are interacting with the company, and uske baad you will not interact. Okay, uske baad if you are to buy and sell, that will be in between individuals, those who are having the shares or those who want to buy the shares. Okay, the IPO we have seen. Fine. Then we are seeing how that company gets listed, means how it will start from a small group to the big, means it gets listed. Okay, initially we start as a private limited, then it becomes limited, then it becomes listed. Okay, then we have seen what is the concept of face value and how it is important to me. Then how that stock price can be changed. Then we have seen in IPO some different topics like what is the lot size, and what is the issue size, and what is the issue price, then issue price may be throw part and all. So that all things we have seen yesterday. Right? Today we will see, what do you mean by Sensex? What do you mean by Nifty? How they are important, and how do we get that, means how that value comes to that Sensex and Nifty. Getting it? Just a minute. Yeah. Okay. Now, Sensex and Nifty, these are the stock exchange. Yeah? These are the stock exchange of India. Getting it? Okay. So, whenever it's the Sensex, okay, it's for the BSE, and whenever it's the Nifty, it's for the NSE. Okay. BSE is for the Bombay Stock Exchange, and NSE is the National Stock Exchange. Are you getting it? Okay. The BSE is the Bombay Stock Exchange, and here is the NSE, that is the National Stock Exchange. Okay. So, different stocks are there, or different companies are there who are listed on this Sensex as well as on the Nifty. Okay, so as I told yesterday, if I talk regarding the Nifty, there are more than 1700 companies. Okay, and if I talk regarding the Sensex or a BSE, there are more than 5000 companies which are listed on this one. Getting it? Okay, which are listed on this Nifty and Sensex. Getting it? Okay, so there are the, now if I talk regarding the Sensex, okay, Sensex, what I say, when I just like sensitive index, I don't understand me. And why do we require this Sensex and Nifty? Why do we require this particular numbers, this Sensex and Nifty? Why do we require this index, that we will say? Okay, so whenever the Sensex is a sensitive index, that is what that full form of this particular Sensex. Okay, so from here they have taken Sense, and here EX, so it just becomes a Sensex. Now in a Sensex, what do we do and why do we require this particular indices? It's just like, now here they are having a 5000 plus companies which are listed on the Sensex. Now to know regarding the market, market acha kar raha hai ki bura kar raha hai. I will not check each and every company, and I will say, itne companies hai, isme se itne company ne acha kiya, matlab abhi market acha chal raha hai. Are you getting it? Okay. So that means we have to just check for each and every company. Getting it? Okay. So it sometimes become difficult for me to just know the halchal of market mein kya chal raha hai. Okay. So to fir kya kiya in logo ne? Ki census mein kya kiya? Abhi whenever the census, it is actually that census is made up of 30 companies. If I'm not mistaken, it's a 30 company. What they do is that now they just pick up different sectors. I don't understand. They're having a company which belongs to the different sector. Are you getting it? If I just take example of Infosys, it belongs to the IT sector. Okay. If I just take share of ICICI, or you may see, if I just consider this particular company, ICICI, okay, it belongs to the banking sector. Okay, if I take example of Britannia, it belongs to the FMCG sector.
Again, if I just take example of RP industry, it belongs to the chemical sector. Fine. If I just take example of Tata Motors, it belongs to the automobile sector. So there are different sectors are there, this from which a particular company belongs. Get again? So what they do is that, so from the different sectors, they just pick up the top company. मतलब अभी आईटी का टॉप कंपनी कौन सा ले सो वो टीसीएस लेंगे, ठीक है? देन बैंकिंग में सबसे टॉप कौन ले सो वो एचडीएफसी लेंगे, ठीक है? देन एफएमसीजी में ले सो वो एचयूएल है. सो लाइकवाइज दे विल जस्ट पिक अप सम टॉप कंपनीज फ्रॉम द डिफरेंट सेक्टर एंड उनका वो मतलब बाय यूजिंग दैट पर्टिकुलर उनका जो शेयर प्राइस वगैरह क्या चल रहा है डिपेंडिंग ऑन दैट दे जस्ट कैलकुलेट वन इंडेक्स, दे जस्ट कैलकुलेट वन फिगर. अब इंडेक्स कैलकुलेट करने का भी एक फॉर्मूला रहता है, उतने डीप में तो नहीं जाएंगे, बट जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड क्या होता है सेंस. ठीक है, तो सेंसेक्स इज एक्चुअली विल बी कॉन्ट्रीब्यूटेड बाय दिस 30 कंपनी, दिस 30 कंपनी जो भी वो पर्टिकुलर सेक्टर के लीडर्स है. Are you getting it? जो भी पर्टिकुलर सेक्टर से लीडर्स है, ठीक है? तो दैट विल बी द 30 कंपनी एंड बाय यूजिंग दैट उनके जो भी शेयर प्राइस है वो सब उसके ऊपर फॉर्मूला लगा के एक नंबर बनता है, उसको बोलते हैं सेंसेक्स. Are you getting it? उसको बोलते हैं सेंसेक्स, ठीक है? एंड बाय जस्ट ट्रैकिंग दिस पर्टिकुलर सेंसेक्स वी कैन कम टू नो कि यस मतलब इफ द मार्केट इज डूइंग गुड और नॉट. ठीक है, इफ सेंसेक्स इज गोइंग अप, इफ लेट्स सपोज देयर इज नाउ यू आर हैविंग दिस टू ट्रायंगल्स, ठीक है, व्हिच इज द ग्रीन ट्रायंगल एंड द रेड ट्रायंगल व्हिच यू विल सी. ठीक है, इफ आई जस्ट ओपन अ ब्राउजर, डोंट वरी, आई विल जस्ट शो एवरीथिंग लाइव बिकॉज दैट्स व्हाई आई टेक दिस कोर्स इन ऑडिट कोर्स, बिकॉज वी कैन जस्ट टेक दिस इन 9:30 to 10:30 व्हेन द मार्केट इज लाइव एक्चुअली. सो इफ आई जस्ट चेक फॉर द सेंसेक्स टुडे, आज भी मार्केट हाई है. So you can see over here is a 50,664. Okay, here it is showing plus sign. Sometimes there are different ways in which they just indicate. If it is a green, it is increasing. If it is a red, it is decreasing. Okay, otherwise they just show some triangle. If I just I think if I go on money control, this is a website which I used to refer a lot. Don't worry, you will see each and everything. Aista, kaise websites and all. Yeah, this is what here at this here at actually now is showing that yeah, here you will get the Nifty, then the AC Sensex, Nifty Bank and all, fine. But yeah, here you can see this is a Nifty. Now sometimes it they should show in triangle. So green triangle means what? Yes, this is going up. If it is a red triangle, this is going down. Are you getting it? Okay. So now, so today the Sensex is going up. I mean, the companies are performing good. Fine. So once again, Sensex means what? This was sensitive index. Okay, it is actually used to know how that market is performing, how the overall companies are performing. So how do we calculate in Sensex? It is actually calculated by 30 companies. Okay, so they will just select the top 30 companies of the different sectors, and by using some formula on that, it will just come up with a number, and that is called as our share market is much. Getting it? Okay. हाँ, keep in mind this 30 companies are not fixed. हाँ, एक बार fixed किया तो वही रहेंगे. ऐसा कुछ नहीं है. ठीक है, दैट डिपेंड्स ऑन द क्राइटेरिया. मतलब उनका भी क्राइटेरिया अगर मतलब सेंसेक्स में आना है, उनको अगर इंक्लूड होना है, तो ये पर्टिकुलर थिंग्स उनको सेटिस्फाई करने रहेंगे. ठीक है, अगर ये पर्टिकुलर थिंग सेटिस्फाइड है, मतलब शेयर प्राइस ग्रो हो रहा है अच्छे से, उनका बिजनेस ग्रो हो रहा है, समथिंग सम टर्म्स आर देयर, ठीक है, देन ओनली दे विल जस्ट ऐड देन ऐड दैट पर्टिकुलर कंपनी इन सेंसेक्स. हां, बट टोटल 30 रहेंगे. ठीक है, सो इट में हैपन कि कोई एंट्री दे रहा है, कोई एग्जिट दे रहा है, ऐसे होता है. ठीक है, दैट डिपेंड्स ऑन कंपनी कैसे परफॉर्म कर रही है. ठीक है, कंपनी बुरा परफॉर्म करे तो सेंसेक्स से बाहर भी निकल सकती है, बिकॉज दे वांट टॉप कंपनी इन दिस पर्टिकुलर इंडेक्स. आर यू गेटिंग इट? ठीक है, सो दिस इज फॉर द सेंसेक्स व्हिच इज एक्चुअली फॉर द बीएसई. लाइकवाइज दैट निफ्टी इज वन, इट्स जस्ट लाइक नेशनल 50. निफ्टी दिस पर्टिकुलर टर्म इज एक्चुअली मेड अप ऑफ दिस नेशनल 50. नेशनल 50 कीप इन माइंड एनएससी के थोड़े जो टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं ना, वो थोड़ा सा टफ रहता है. To satisfy the company, that's why here the numbers of the companies that are listed at their list, and BSE allow karta hai this companies ko, matlab they are not that stringent. Are you getting it? Okay, so that's why here we are having a more numbers company, here thoda less hai. Okay, but normally I trade in NSE, matlab normally I just go for NSE, because agar NSE ka terms and conditions fulfill kiya to fir company thoda acha rahega. Getting it? Okay, volatility wagera kam rahega, so that's why I go for NSE, matlab NSE pe exchange trade karta hu main. Getting it? Okay, so NSE that Nifty is actually made up of this one, that is a national 50. Okay, by using this one, it just makes this word which is called as a national 50. And here, actually 50 companies are there. Well, here, they just derive this particular number by using that 50 companies. So once again, from the different sectors, they will just choose the top company, they will apply some formula, and whatever that number comes, that is called as a 50. That is called as an index.
Are you getting it? Okay. So these are the two indices which are actually used to know overall performance of the market, not for the particular individual company. It's just overall performance. Overall customer share market kar rahe. Okay. And share market means this is actually the performance for India also, for the country also. If the share market is doing good, the company with country with thoda progress kar. Getting it? Okay. So that is all regarding the Sensex and Nifty. Fine. Then afterward. Now today we will see regarding the market hours and all the market ka timings vagera kya rehta hai, okay, some more basic, right? Hello, any doubt? Sir, there are various types of Nifty as well. Yeah, bank Nifty vagera. Yeah, abhi try to understand. Abhi usme bhi bahut sare types hai. Samjho. Abhi okay, I will tell you if you just ask. Okay. Basically, we are having this Nifty and Sensex. Fine. As I told, Nifty means what? Nifty means what? Means we are having actually different sectors. Try to understand. Okay, just like I said, bank sector, then automobile sector, then IT sector, and likewise. Okay, so what it is simple. Your top companies, their index, like, it just form this one. Okay. Now, the bank sector, we are having Nifty of bank. Okay, automobile, we are having Nifty of that automobile sector. But we are having separate indices for this one also. Try to understand. ठीक है इसका भी निफ्टी अलग होता है एक निफ्टी डिफरेंट थी मतलब निफ्टी इज व्हाट क्यूम्युलेटिव ऑफ ऑल दिस क्यूम्युलेटिव ऑल थिंग्स व्हाट जो भी टॉप कंपनीज है उनका जो भी मतलब लाइक उस आईटी में जो भी टॉप कंपनीज है उनका सब मतलब निकाल के जो नंबर बनता है उसको निफ्टी बोलते हैं ठीक है बट लाइक वाइज फॉर ईच सेक्टर के लिए वी आर हैविंग दैट डिफरेंट डिफरेंट इंडेक्सेस मतलब निफ्टी बैंकिंग निफ्टी फॉर एफएमसीजी निफ्टी फॉर डिफरेंट सेक्टर्स ठीक है तो वो भी डिफरेंट डिफरेंट है नाउ दे विल बी फॉर निफ्टी बैंकिंग व्हेनेवर आई से निफ्टी बैंकिंग मींस व्हाट अभी बैंकिंग सेक्टर में जितने भी बैंक है उनका सब एवरेज निकाल के एवरेज एक फॉर्मुला रहता है बाय यूजिंग दैट जो भी मतलब नंबर बनता है उसको बोलते हैं निफ्टी ऑफ बैंक निफ्टी ऑफ बैंकिंग सेक्टर ठीक है इफ आई जस्ट गो हियर यू कैन सी निफ्टी बैंक आर यू गेटिंग निफ्टी बैंक मतलब वो डिफरेंट होता है ठीक है दिस इज ओनली फॉर द बैंकिंग सेक्टर ठीक है मींस सपोज इफ यू जस्ट नो मतलब हाउ दिस पर्टिकुलर सेक्टर इज परफॉर्मिंग नॉट दैट एंटायर मार्केट आई जस्ट वांट टू हैव दैट पर्टिकुलर सेक्टर हाँ बैंकिंग सेक्टर चल रहा है कि नहीं ऑटोमोबाइल सेक्टर चल रहा है कि नहीं ठीक है सो आई कैन सी दैट पर्टिकुलर इंडस्ट्रीज वेयर इन दे विल बी हैविंग ओनली बैंकिंग ओनली बैंकिंग रिलेटेड इंडस्ट्री और बैंकिंग रिलेटेड कंपनीज गेटिंग इट ठीक है तो निफ्टी मतलब क्या रहता है वो ओवरऑल रहता है एंड निफ्टी बैंकिंग स्पेसिफिकली फॉर दैट पर्टिकुलर सेक्टर फॉर दैट पर्टिकुलर सेक्टर आर यू गेटिंग इट ठीक है मतलब देखो अभी कैसे मतलब इफ आई जस्ट गो इन अ रिवर्स ऑर्डर हायरार्की क्रम ठीक है पहले कंपनी रहेगा बाद में वो सिमिलर कंपनीज का ग्रुप रहेगा उसका ही इंडेक्स बनता है ठीक है लाइकवाइज ऐसे सिमिलर कंपनी का जो भी इंडेक्स बना वो सब रहेंगे एंड उनको सब मिला के लास्ट में रहेगा 50 निफ्टी जो भी टॉप 50 कंपनीज है उससे जो भी मानता है ठीक है तो दिस इज हाउ इट गोस ठीक है तो इंडिविजुअल कंपनी का जो भी रेट है वो ठीक है बाद में वो सेक्टर का कैसे निकालते सिंपल जस्ट कलेक्ट ऑल दैट कंपनीज फ्रॉम दैट पर्टिकुलर सेक्टर इफ आई सी द बैंकिंग तो बैंकिंग के जो भी बैंक्स हैं लिस्टेड है उनको कंबाइन कर फॉर्मूला लगा गेट वन इंडेक्स दैट इज कॉल्ड द निफ्टी ऑफ दैट बैंकिंग सेक्टर ठीक है बाद में निफ्टी कैसे मतलब निफ्टी एक्चुअली कैसे मतलब इज सिंपल अभी जो डिफरेंट सेक्टर्स के जो तूने निकाले उसके ऊपर अप्लाई कर एंड गेट दैट निफ्टी बट यहां पे नॉर्मली क्या करते हैं जो टॉप कंपनीज है उनको ही लेते हैं गेटिंग इट ठीक है सो दिस इज हाउ दे आर हैविंग अ डिफरेंट डिफरेंट इंडेक्सेस बट नॉर्मली वी जस्ट प्रेफर दिस निफ्टी एंड सेंसेक्स और उसके बाद हां इफ यू वांट टू ट्रेड इन अ पर्टिकुलर सेक्टर तो भी होता है बट नॉर्मली उसके बाद डायरेक्टली अगर वो पर्टिकुलर शेयर में ट्रेड करते हैं Are you getting it? Okay. So this is all regarding Nifty and Sensex. Fine. Any more doubt? I'm just keeping it simple. बहुत ज़्यादा विषय में नहीं करो, but yes, इतना पता होना चाहिए. बोल. Sir, Nifty में 50 रहता है और Sensex में 30 रहता है क्या? हाँ, Nifty में 50 रहता है because Nifty is a national 50. So Nifty में जरा 50 companies and Sensex में will be having 30 companies. ठीक है? If I just check it, let's suppose if I just go on NSE का website. मार्केट बता देंगे Okay. Okay. So now this is what the simple Nifty 50. Matlab this is for the 50 companies. So these 50 companies are over here, which are there in Nifty. Okay. So Nifty is what that is because of the 50 companies. Here you can see. Okay. And if I just scroll this down, you will get these are the 50 companies.
बाद में देखेंगे, पर फिलहाल तो इतने दिन में अभी फिलहाल नहीं जाऊंगा, बिकॉज ये सब वेबसाइट अपने को फुल अंडरस्टैंड करना है, ठीक है। लाइकवाइज यू कैन चेक गेटिंग इट, ठीक है। सो दैट्स रिगार्डिंग निफ्टी एंड सेल्स एक्सपीरियंस, राइट। नाउ वी विल सी कि अभी ये स्टॉक मार्केट का टाइमिंग्स वगैरह क्या रहे, ठीक है। उसके बाद वी विल सी द अकाउंट्स इन अ स्टॉक मार्केट व्हिच वी रिक्वायर, ठीक है, एंड देन वी विल स्टॉप। सो मैंने क्लियर नहीं किया, now we will see the stock market timing, because that is so important, matlab we should know ki timing wagera kaise hote hain. Once again, this is the basis of share market. I will not go in detail ekdam, but jitna required hai utna bataunga. Are you getting it? Okay, so we are talking about the stock market timing. Okay, abhi kaise hota hai stock market, kitne baje chalu hota hai, kisi ko pata hai kitne baje chalu hota hai aur kitne khatam hota hai? 9 baje pre market chalu hota hai na. Very good, okay. Then there is a timing of the 9:15, that you understand, okay. So this particular session, it actually starts at 9 a.m. 9 baje chalu ho jata hai. 9 baje you can see that NSE ka website, wo particular jo bhi number hai upar niche chalu ho jayega, theek hai. Upar niche hona chalu hua matlab market chalu hua, getting it, theek hai. So now 9 baje market chalu hota hai, theek hai, and 9 to 9:15 there is one session, or there is one this is a particular time period, it is actually for the pre opening. This was a pre-opening session. Okay. अभी इसमें भी division है. That I will tell you, but if you are interested, then I will just go in that detail. अभी इसमें भी मतलब 9 to 9:08, then 9:08 to 9:12, then 9:12 to 9:15. उसको भी different मतलब sessions लेते हैं. ठीक है. But फिलहाल तो just keep in just generalize when it is like this one. कि 9 a.m. to 9:15 is a pre-opening session. अभी pre-opening session में होता क्या पता है? इसमें bulk order receive करते हैं, bulk order मतलब वो bulk buy and sell order रहता है ना, वो इसमें क्या बोलते हैं, execute होते हैं, execute नहीं होते, they just मतलब exchange क्या करता है, record लेता है, हाँ कितने जने ने buy order डाला है, कितने जने ने sell order डाला है, वो सब, ठीक है, and depending on that वो क्या करते हैं, मतलब मुझे मतलब census का opening देना पड़ता है, मतलब आज इधर open हुआ, ठीक है, so that open will be decided by this particular pre-opening session. Are you getting it? Try to understand. Okay. So they will just take all the orders and all, मतलब जितने लोगों ने orders कितने डाले, मतलब buy order कितने डाले, sell order कितने डाले, कौन से company के लिए कितने and all. Okay. So depending on this, they will just calculate some figure and उसके बाद बोला हाँ, market आज इतने पे open हुआ, ऐसे सुनते हैं ना, market इतने पे open हुआ. Okay. So that will be decided by this pre-opening session. Either वो सब चलता है. Okay. Now जैसे market open हुआ, मतलब जैसे वो particular आज ऊपर इतने पे जैसे वो float हो गया, उसके बाद that is called the normal trading session. मतलब 9:15 and normal trading session goes from 9:15 to the 3:30. It's actually up to the 3:30, but most of the brokers जो भी रहते हैं वो 3:15 तक ही allow करते हैं. ठीक है. So that depends on broker. So 3:15 to 3:30 आप पकड़ के चलो. 3:15 to 3:30. ठीक है. But normally the normal session timing is from 9:15 to 3:30. So this is for the normal trading. Try to understand. It's a normal trading session. So normal trading is here you can do trade. Acha trade means what? What do you understand from the trade? Trade means what? Sir, buying and exchange or selling and stocks. Yeah, buy and sell. Try to understand. Ek trade kab hota hai? Matlab jab ek buy and sell milta hai na, usko bolte hai one trade. Isko bolte hai trade. Theek hai? Matlab let's suppose ki matlab main buyer hu and someone is there, matlab who is the seller? ठीक है. मतलब ये बेचना चाहता है और मैं खरीदना चाहता हूं. ठीक है. तो बिकॉज ऑफ दे मतलब एक ट्रांजैक्शन जो कंप्लीट होगा इसको बोलते हैं ट्रेड. ट्राई टू अंडरस्टैंड बिकॉज देयर आर सम कॉमर्स बैकग्राउंड का टर्म्स. इफ यू डू नॉट अंडरस्टैंड प्लीज जस्ट इंटरप्ट मी एंड बोल सर ये कुछ तो नया आपने वर्ड कॉइन किया जस्ट मुझे समझो ये क्या मतलब बताओ ये क्या होता है. ठीक है. सो ट्रेडिंग मींस व्हाट जब बाय एंड सेल कंप्लीट होता है मतलब हां जस्ट बाय करने वाला है एंड सेल करने वाला कोई नहीं तो ट्रेड नहीं होगा. ट्राई टू अंडरस्टैंड. ठीक है. सो इफ यू वांट टू डू अ ट्रेड तो बाय एंड सेल मतलब दोनों चाहिए बायर एज वेल एज सेलर दोनों चाहिए तब जाके ट्रेड कंप्लीट. तो एक ट्रेड कंप्लीट होता है. आर यू गेटिंग इट. ठीक है. सो नॉर्मल ट्रेडिंग सिस्टम इज व्हाट हियर वी कैन जस्ट डू बाय एंड सेलिंग. ठीक है. मुझे बाय करने शेयर तो बाय कर सकते हैं सेल करने तो सेल कर सकते हैं. ठीक है. ठीक है. सो दिस टाइमिंग इज 9:15 टू 3:30 पीएम बट नॉर्मली जस्ट डू अप टू द 3:15 ओनली. 3:15 के बाद नॉर्मली मतलब कुछ ब्रोकर से वो अलाउ नहीं करते. आर यू गेटिंग इट. ठीक है. सो इतना पकड़ के चलो कि ये चेक कर लिए नॉर्मल ट्रेडिंग के लिए. ठीक है. आफ्टर दैट ठीक है. इट आई थिंक इट जस्ट रफली गोज अराउंड 3:40 3:30 3:40. ठीक है. दिस इज कॉल्ड द पोस्ट क्लोजिंग.
पोस्ट क्लोजिंग सेशन, पोस्ट क्लोजिंग सेशन ठीक है, मतलब नाउ दिस सेशन विल गिव की इंडेक्स ओपन कहां पे हुआ एंड ये जो पोस्ट क्लोजिंग सेशन है विल गिव इंडेक्स क्लोज कहां पे हुआ, मतलब बाजार आज इतने पे ओपन हुआ था इधर क्लोज हुआ ठीक है, बाद में बीच में जैसे वो चेंज होते रहते हैं मतलब फ्लक्चुएट होते रहते हैं डिपेंड्स ऑन बाइंग सेलिंग ऊपर नीचे जाते रहते हैं ठीक है, बट दिस इज व्हाट यहां पे ओपन हुआ यहां पे क्लोज हुआ, आर यू गेटिंग इट ठीक है, सो नॉर्मली अगर मतलब जहां पे ओपन हुआ उससे अगर बाजार मतलब व्हाट इज द क्लोजिंग प्राइस मतलब लेट्स सपोज ओपन मेरा अभी लेट्स सपोज 50,000 पे हुआ एंड क्लोज मेरा 51,000 पे हुआ, मैं बोलेगा आज मार्केट ऊपर गया एट द एंड ऑफ द डे ठीक है, लेट्स सपोज ओपन 50,000 पे एंड क्लोज 49,000 पे हुआ, आई विल से कि आज मार्केट नीचे गया, आर यू गेटिंग इट ठीक है, सो दिस वाज द टाइम देयर आफ्टर द 3:40 सो देयर आर सम टाइमिंग 3:40 टू 4 पीएम ठीक है, दिस इज कॉल्ड दिस इज एक्चुअली फॉर सॉरी आई जस्ट मैडम दिस इज एक्चुअली द पोस्ट क्लोजिंग टाइमिंग दिस इज द पोस्ट क्लोजिंग सेशन ठीक है, एंड दिस पर्टिकुलर 3:30 टू 3:40 दिस इज फॉर द क्लोजिंग प्राइस कैलकुलेशन, मतलब इधर क्लोजिंग प्राइस कैलकुलेशन होता है दिस 10 मिनट्स ठीक है, सो दिस इज ऑल द मार्केट का टाइमिंग, वंस अगेन 9 बजे चालू होते हैं ठीक है, 9 बजे से 9:15 तक एक्चुअली नॉर्मली मतलब नॉर्मल ट्रेडर्स यहाँ पे ट्रेड नहीं करते नॉर्मल वन ठीक है, जो बल्क वगैरह करते हैं मतलब क्या बोलते हैं म्यूचुअल फंड्स वाले वगैरह LIC वाले वगैरह वो सब यहाँ पे एंट्रीज वगैरह लेते हैं, मतलब यहाँ पे ट्रेडिंग वगैरह करते हैं ठीक है, विच आर विद द बिग फंड मतलब क्रोर्स मैन वगैरह जो भी फंड रहे वो इधर एंट्री करते हैं नॉर्मली बाय एंड काउंटर लाते हैं ठीक है, देन 9 AM टू 9:15 प्री ओपनिंग सेशन, प्री ओपनिंग मींस व्हाट यहां पे एज आई टोल्ड कि मतलब वो सब बैलेंसिंग किया जाता है कितने बाय ऑर्डर है कितने सेल ऑर्डर है तो फिर इंडेक्स का कितने पे ओपन होगा वगैरह वो सब कैलकुलेशन यहां पे किया जाता है गेटिंग इट ठीक है, इसको मतलब वो ऑर्डर्स का सेटलिंग वगैरह यहां पे किया जाता है जो भी इधर प्री बुकिंग में होता है ठीक है, सो 9:15 को एक्चुअल मतलब तेरा ओपन होता है मतलब नाउ आफ्टर दिस 9:15 जैसे होगा इट विल गिव कि हां आज बाजार यहां पे ओपन होगा ठीक है, मार्केट ओपन्स एट दिस पर्टिकुलर प्राइस सो यू मे से दिस पर्टिकुलर नंबर मतलब दिस इज गोइंग टू बी मार्केट का मतलब सेंसेक्स का जितने भी खुला निफ्टी जितने भी ओपन हुआ ठीक है, बाद में 9:15 से लेकर 3:30 तक सबके लिए ओपन है मार्केट, अभी यू कैन जस्ट डू द बाय एंड सेल जितना होता है करो ठीक है ठीक है, 3:30 पे मार्केट बंद और इसके बाद फिर से बाय एंड क्लोजिंग नहीं होता है ठीक है, तो 3:30 टू 3:40 नाउ क्लोजिंग प्राइस डिक्लेयर करेंगे मतलब आज मार्केट कितने में बंद हुआ तो उसकी कैलकुलेशन करते हैं एंड 3:40 को प्राइस डिक्लेयर करेंगे कि आज मार्केट इतने में क्लोज हुआ ठीक है, एंड आफ्टर द 3:40 एक्चुअली नॉट टू 3:40 4 PM उसके बाद अप टू द नेक्स्ट डे का 9 AM तक इधर से लेके नेक्स्ट डे का 9 AM तक ठीक है, दिस इज कॉल्ड एज आफ्टर मार्केट, दिस इज कॉल्ड आफ्टर मार्केट, आफ्टर मार्केट आवर्स और आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स ठीक है, दिस पर्टिकुलर टाइम पीरियड आफ्टर द जैसे बाजार क्लोज हुआ ठीक है, टिल द नेक्स्ट डे जब ओपन होगा मींस फ्रॉम 3:40 PM और यू मे से द 4 PM ऑनवर्ड्स अप टू द 9 AM ऑफ द नेक्स्ट डे ठीक है, इसको बोलते हैं आफ्टर मार्केट ऑर्डर, अब ये क्यों आया मतलब नाउ व्हाई दिस इज इन पिक्चर बिकॉज देयर आर सम पीपल हु एक्चुअली डू नॉट गेट टाइम इन दिस पर्टिकुलर टाइम पीरियड ठीक है, देयर हैविंग देयर ओन मतलब देयर हैविंग देयर ओन बिजनेस और सर्विस एंड ड्यूटीज टू डू ठीक है, सो दिस इज नॉट गेट टाइम टू ट्रेड इन दिस पर्टिकुलर ठीक है, सो मतलब व्हाट ब्रोकर्स और व्हाट दिस पर्टिकुलर एक्सचेंज प्रोवाइड्स इज दैट समथिंग कॉल्ड द आफ्टर मार्केट ऑर्डर ठीक है, हाँ अगर तेरे को इधर टाइम नहीं मिलता बाय एंड सेल करने का कुछ वादा नहीं, आई गेट इट ठीक है, यू कैन प्लेस ऑर्डर आफ्टर दिस वन आल्सो 4 PM बाजार बंद होने के बाद भी ऑर्डर यू कैन प्लेस इट व्हिच इज कॉल्ड द आफ्टर मार्केट ऑर्डर, आफ्टर मार्केट ट्रेडिंग इन आफ्टर मार्केट ठीक है, नाउ व्हाट हैपेंस इन दिस केस इज दैट नाउ व्हाट आई विल डू इज दैट लेट्स सपोज मुझे टाइम नहीं मतलब 9 से लेके मुझे लेट्स सपोज 5 पीएम तक मेरा ऑफिस रहता है, सो आई डू नॉट गेट टाइम टू लुक एट द मार्केट एंड प्लेस दैट ऑर्डर्स एंड ऑल, सो व्हाट आई विल डू 5 बजे जब मेरा काम सब खत्म होगा अभी भी ओपन द मार्केट अभी सी हां कैसा किया कंपनी ने कौन ऊपर जा रहा है कौन नीचे जा रहा है ठीक है, आई विल एनालाइज एंड देन आफ्टर दैट आई विल प्लेस अ ऑर्डर मतलब 5 पीएम के बाद आई विल जस्ट प्लेस अ ऑर्डर लेट्स सपोज आई विल प्लेस अ ऑर्डर ऑन माय जो भी ब्रोकरेज का जो मुझे ऐप वगैरह मतलब उस पे प्लेस करूंगा ठीक है, हाँ बट इन दैट केस यू हैव टू जस्ट टिक दैट आफ्टर मार्केट आवर का जो भी ऑर्डर होता है वो जो एक बॉक्स है उसको टिक करना पड़ता है ठीक है, नाउ व्हाट विल हैपन बिकॉज़ ऑफ दिस वन इज दैट नाउ दिस ऑर्डर विल गेट प्लेस बट इट वोंट गेट एग्जीक्यूटेड, ऑर्डर प्लेस होना ऑर्डर एग्जीक्यूट होना डिफरेंट है, मैंने ऑर्डर प्लेस किया एग्जीक्यूट नहीं हुआ ठीक है, लेट्स सपोज मैंने आज मतलब लिस्ट मेरा 24 अगस्त है मैंने आज लेट्स सपोज 5 PM को मैंने ऑर्डर प्लेस किया ठीक है, नाउ दिस ऑर्डर विल गेट एग्जीक्यूट दिस ऑर्डर विल कम इन पिक्चर व्हेन ऑन 25th August मतलब मैंने जस्ट प्लेस किया ऑर्डर प्लेस के बाद एग्जीक्यूट नहीं हुआ है ठीक है, अब ये एग्जीक्यूट कब होगा नेक्स्ट डे जब 9 AM को जब मार्केट खुलेगा ना नॉट 9 AM एक्चुअली 9:15 को वो एग्जीक्यूट होगा ठीक है, तो नेक्स्ट डे जब 9:15 को जब नॉर्मल ट्रेडिंग सेशन चालू होगा तब जाके वो मेरा ऑर्डर प्लेस होगा ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा
Are you getting it? Okay. So this is the time period for who, मतलब those who do not get time to actually trade in this particular, because ये अपना working hours भी रहते हैं. ठीक है. So that's why there is a facility which is called the after marketer. But keep in mind यहाँ पे जैसे order place करके रह सकता है, execute next day हो. Are you getting it? ठीक है. So this is regarding the stock market timing. So simple, once again 9 बजे चालू होता है. ठीक है. 9:15 तक वो प्री ओपनिंग सेशन रहता है, मतलब बिकॉज अपने को बोलना रहता है कि मतलब कितने को ओपन होने वाला मार्केट, दैट डिपेंड्स ऑन वो जो बाय ऑर्डर सेल ऑर्डर कितने हैं सब उसको. वो एक्चुअली मल्टीलैटरल एक एल्गोरिथम रहता है, उससे वो मैच करते हैं. ठीक है. एंड डिपेंडिंग ऑन दैट दे जस्ट क्रिएट नंबर कि आज मार्केट यहाँ पे ओपन. ठीक है. उसके बाद मार्केट इज ओपन फॉर ऑल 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 मीन जो भी जिनको भी डिमांड अमाउंट है, जिसके पास भी डिमांड अकाउंट है, सब इधर एक्सेस कर सकते हैं. ठीक है. सो फ्रॉम 9:15 to 3:30 जिसको बाय करना है, जिसको सेल करना है, जो मंगता है. ठीक है. 3:30 को मार्केट क्लोज. अब इसके बाद ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा. ठीक है. नाउ 3:30 to 3:40 नाउ दे विल जस्ट डू दैट, मतलब आज जितना भी काम हुआ है सब वो जस्ट दे विल डू दैट वंस अगेन कैलकुलेशंस एंड ऑल, एंड दे विल सी के बाद इतने में क्लोज हुआ. फाइन. उसके बाद व्हाट इज द रिमेनिंग टाइम, मतलब फ्रॉम जैसे मार्केट क्लोज हुआ टिल द नेक्स्ट डे ओपन होगा, दैट इज कॉल्ड एज आफ्टर मार्केट ऑर्डर. ठीक है. एंड वी कैन प्लेस ऑर्डर ओवर हियर, मतलब वी कैन प्लेस बट कीप इन इट वोंट गेट एग्जीक्यूटेड. ठीक है. यहां पे जैसे तू प्लेस करे वो अगर प्राइस है एग्जीक्यूट भी हो जाएगा, बट यहां पे इफ यू आर प्लेसिंग इट इट विल गेट एग्जीक्यूटेड ऑन नेक्स्ट डे ओनली. आर यू गेटिंग इट? ठीक है. सो दिस आर रिगार्डिंग द स्टॉक मार्केट का टाइमिंग. ठीक है. अंडरस्टूड एनी डाउट रिगार्डिंग दिस वन? ये छोटा छोटा चीज देखेंगे अपन जो रिक्वायर्ड है. एनी डाउट टू एनीवन? नो सर, नो डाउट. ओके. नाउ द नेक्स्ट वी विल सी कि अभी to trade in a stock market what do we require, what do we require, which type of accounts we require. ठीक है. पर इसमें भी बहुत सारा डिटेल है, मतलब हर एक सेशन में भी ये 9:15 पर इसका एक्चुअली फिलहाल तो बेसिक्स में जरूरत नहीं है. ठीक है. इसमें ऑर्डर एंट्री रहता है, ऑर्डर मैचिंग रहता है, बफर पीरियड वगैरह रहता है, ये सब देखने की फिलहाल तो जरूरत नहीं है. ठीक है. वो अपने को नहीं चाहिए, इतना डिटेल में घुसने की जरूरत नहीं है. ठीक है. सो दैट्स ऑल दैट इज व्हाट इज रिक्वायर्ड रिगार्डिंग द स्टॉक मार्केट टाइमिंग्स. वी हैव डन. नाउ वी विल सी रिगार्डिंग द अकाउंट्स व्हिच वी रिक्वायर्ड फॉर ट्रेडिंग इन स्टॉक मार्केट. ऐसा नहीं कि मेरे पास सेविंग बैंक अकाउंट में ट्रेड करेगा, नो ऐसा नहीं है. ठीक है. सो अभी व्हिच अकाउंट्स वी रिक्वायर्ड टू अंडरस्टैंड फॉर द स्टॉक मार्केट. ठीक है. सो वी एक्चुअली रिक्वायर्ड 3 अकाउंट टू ट्रेड इन अ स्टॉक मार्केट. 3 अकाउंट ट्रेड करना तभी क्या करना है, समझो समझो आराम से. ठीक है. एवरीथिंग आई विल जस्ट मेक इट सिंपल फॉर यू. ठीक है. वन इज अ डीमैट अकाउंट. ट्रेडिंग अकाउंट होता है, थर्ड वन रिक्वायर्ड सेविंग बैंक अकाउंट. सो दिस आर द थ्री अकाउंट व्हिच वी रिक्वायर, डीमैट अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट एंड सेविंग बैंक अकाउंट. ठीक है. दिस थ्री रिक्वायर्ड. ठीक है. नाउ व्हाट इज द यूज ऑफ, व्हाट इज द पर्पस ऑफ दिस डीमैट अकाउंट? एनीवन इफ यू नो समथिंग रिगार्डिंग दिस वन, व्हाट इज द यूज ऑफ डीमैट अकाउंट? सर सारे ट्रेड्स वगैरह उसी के थ्रू हो पाएंगे. That's why I'm just asking. जो भी misconception है clear करो. ठीक है. इसके through कुछ भी keep in mind, इसमें से कुछ trade नहीं होता, कुछ भी trade नहीं होता. Getting it? ठीक है. चलो बोलो. Anyone else? Demat account का काम क्या? Sir, demat में ही पैसे transfer करने पड़ते हैं ना, उसके बाद ही trade हो पाएंगे ना? Sir, it is used to hold securities. It is used for holding securities. Very good. ठीक है. Now what is the function of demat account? Try to understand. ठीक है. अच्छा, what do we do in a saving bank account में क्या करते हो? Saving bank मतलब we can just deposit money, we can just withdraw the money. Try to understand. यहाँ पे मतलब जो भी आप पैसा डाल रहे हो ना, वो मतलब यहाँ पे नंबर देता है अपने को. हाँ, इतना पैसा डाला, इतना पैसा निकाला, वो नंबर यहाँ पे देता है. ठीक है. Keep in mind, transaction saving account through नहीं होता, transaction होता है आपके चेकबुक के थ्रू, अदरवाइज ATM के थ्रू, अदरवाइज नेट बैंकिंग के थ्रू. Try to understand. वो ट्रेडिंग से रहते हैं आपको. Try to understand. वो ट्रेडिंग का मतलब बेस आ गया. जो भी अपना अमाउंट रहता है डिफरेंट एंड नंबर ऑफ शेयर्स इज डिफरेंट. अदरवाइज आई विल से टू द बैंक ना, अरे हाँ मेरे जो भी शेयर्स है वो इधर ही रखते, सेविंग अकाउंट में रहते, ऐसा नहीं होता. ठीक है. वी कैन नॉट कीप द शेयर्स इन अ सेविंग बैंक अकाउंट. ठीक है. टू डिफरेंट अकाउंट, इसमें एक्चुअल पैसा रहेगा, इसमें एक्चुअल नंबर ऑफ शेयर्स रहेंगे.
ठीक है, हाँ मतलब मैं बोलेगा इन्फोसिस की मेरे पास 30 शेयर है, लाइक सपोज बजाज की मेरे पास 50 शेयर है, लाइक सपोज टीसीएस की मेरे पास 10 शेयर है, लाइक सपोज एचयूएल की मेरे पास 50 शेयर है, ठीक है। तो ये नंबर ऑफ शेयर, इसे नंबर ऑफ, ये प्राइस तो ही है, प्राइस भी है, टाइटल होने से नंबर ऑफ शेयर है, पर्टिकुलर कंपनी के मैं कितने शेयर्स होल्ड कर रहा हूँ, दैट विल बी इन अ डीमैट अकाउंट। सो डीमैट अकाउंट इज एक्चुअली यूज टू स्टोर और यूज टू होल्ड दैट नंबर ऑफ शेयर्स, मतलब कितना शेयर तेरे अकाउंट में है, ठीक है। इधर कैसे कितना पैसा तेरे अकाउंट में, ये कितना शेयर अकाउंट में, दैट टू अंडरस्टैंड। वी कैन नॉट स्टोर दैट नंबर ऑफ शेयर्स इन सेविंग बैंक, है ना, कभी नहीं होता। तो बैंक में नहीं जाकर बोल सकता कि यार ये सेविंग बैंक है, मतलब ले सो में 1000 रुपये डिपोजिट कर, ये डाल, अभी मुझे ये शेयर्स भी डिपॉजिट करना है, शेयर्स डिपॉजिट इसमें नहीं होते, ये बोलेगा इसके लिए सेविंग बैंक, इसके लिए डीमैट अकाउंट खोला, ठीक है। सो कीप इन माइंड डीमैट अकाउंट इज यूज फॉर स्टोरिंग दैट शेयर, जो तूने शेयर बाय किया सेल किया, ठीक है, उसका नंबर यहाँ पे रहे। जैसे आप बोलते हो, जैसे इफ आई जस्ट डिपॉजिट सम मनी, ये जो नंबर, मतलब ये जो रुपीज है यहाँ पे सेविंग बैंक, वो बढ़ते जाएगा। इफ आई जस्ट विड्रॉ, वो कम होते जाएगा। लाइक वाइज इफ आई बाय शेयर, दैट पर्टिकुलर शेयर का नंबर बढ़ते जाएगा, इफ आई सेल शेयर, दैट पर्टिकुलर शेयर का नंबर डिक्रीज होते जाएगा, ठीक है। सो डीमैट अकाउंट इज फॉर जस्ट स्टोरिंग शेयर्स, नंबर ऑफ शेयर, मतलब वो स्टोर करने के लिए, ठीक है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक में। हाँ, अर्लियर इट वॉज लाइक, मतलब जब डीमैट नहीं था तो फिर डिमांड होता है, मतलब अपना कबर्ड, कबर्ड में स्टोर करना, कबर्ड में स्टोर, वी यूज टू गेट दैट सर्टिफिकेट, और सर्टिफिकेट रखने का, तो अपना कबर्ड डिमांड अकाउंट था, ठीक है। बट नाउ एवरीथिंग इज इलेक्ट्रॉनिक, एवरीथिंग इज लाइक ई सर्विसेज, तो दैट्स व्हाई वी आर हैविंग अ डिमांड अकाउंट, इसमें नंबर ऑफ शेयर्स है, फाइन। अभी नाउ नेक्स्ट वन इज अ ट्रेडिंग अकाउंट। अभी ट्रेडिंग अकाउंट क्या रहता है, जिसके थ्रू ट्रेड होता है, एज ए ट्रेड, ठीक है। कीप इन माइंड सेविंग अकाउंट थ्रू ट्रेड नहीं होता, एक्चुअली भी ट्रेड करते हैं, मतलब चेक के थ्रू, अदरवाइज सम यूपीआई के थ्रू, अदरवाइज सम क्या बोलते हैं, नेट बैंकिंग के थ्रू वगैरह, ठीक है। सबको पता क्यों था वो भी मैं बताऊंगा बाद में, ठीक है। सेविंग बैंक अकाउंट, हाँ, अब इधर से मतलब एक्चुअली मतलब बाय एंड सेल करने के लिए पैसा तो लगता है, उसके लिए सेविंग बैंक लगता है, सेविंग बैंक अकाउंट लगता है, ठीक है। मतलब जब तू बाय करेगा तो इधर से एक्चुअली पैसा जाएगा तेरा, जैसे सपोज मैंने बाय किया कुछ शेयर, ठीक है, जैसे सपोज मैंने इन्फोसिस का एक शेयर बाय किया, जो अभी फिलहाल 1800 के आसपास चल रहा है, ठीक है। तो इफ आई जस्ट बाय वन शेयर, तो यहाँ से एक पैसा जाएगा, 1800 रुपीज जाएंगे, ठीक है, ठीक है। दैट विल गेट बाय थ्रू दिस पर्टिकुलर अकाउंट, एंड उसके बाद इन्फोसिस इंक्रीज होगा बाय वन इन अ डीमैट अकाउंट, ट्राई टू अंडरस्टैंड कैसे हो रहा है, सब पैसे लेके, ठीक है। इधर से एक्चुअली पैसा जाएगा सेविंग में से, नाउ देयर आर फैसिलिटी की मतलब सेविंग में से सम अमाउंट यू कैन जस्ट पुट इट इन ट्रेडिंग अकाउंट, मतलब इसमें आप कुछ पैसा रख सकते हो, ठीक है। देयर आर डिफरेंट वेज, दैट डिपेंड्स ऑन ब्रोकर, कैसे मतलब यू कैन डायरेक्टली लिंक विद द बैंक आल्सो, अदरवाइज यू कैन जस्ट कीप सम मनी इन ट्रेडिंग अकाउंट एंड लाइकवाइज, ठीक है। बट सिंपली पैसा इधर से जाएगा, ट्रेड इधर से होगा, एंड उसके बाद अगर इधर से पैसा गया तो इधर मतलब एड होगा नंबर ऑफ शेयर्स इन द डीमैट अकाउंट, ठीक है। जैसे उसने सेल किया, सेल किया तो पहले इधर से निगेटिव होगा डीमैट से, ठीक है, उसके बाद इसके थ्रू एक्चुअली वो सेल हुआ, और उसके बाद पैसा डिपॉजिट तेरा सेविंग बैंक में जाएगा। आर यू गेटिंग, समझ में आ रहा है, ठीक है। नाउ दिस थ्री आर एक्चुअली डिफरेंट अकाउंट, एक्चुअली डिफरेंट अकाउंट, एंड यू कैन ओपन दिस थ्री अकाउंट विद अ डिफरेंट डिफरेंट कंपनी, डिफरेंट डिफरेंट जो भी मतलब अकाउंट ओपन जो भी फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं उसके साथ कर सकते हैं, ठीक है। मतलब आई कैन हैव डीमैट अकाउंट विद अ डिफरेंट डिफरेंट कंपनी, आई कैन हैव अ ट्रेडिंग अकाउंट विद अ डिफरेंट कंपनी, एंड आई कैन हैव अ सेविंग अकाउंट विद अ डिफरेंट बैंक। Are you getting it? We can have these three different accounts, that three different accounts, three different companies or jobi banks or jobi brokers. Are you getting it? We can have this on different one. ठीक है, मतलब जैसे मेरे पास SBI का, जैसे मेरे पास SBI का अकाउंट है, बैंक अकाउंट है, सेविंग बैंक अकाउंट, ठीक है। लेट्स सपोज ट्रेडिंग अकाउंट मेरा 5 पैसा के पास है, ठीक है, और लेट्स सपोज मेरा डीमैट अकाउंट मेरा ICICI के पास है, ऐसा भी हो सकता है। We can have like this one also. ये combination भी possible, ठीक है। But normally the combination which is preferred is that just keep this demat and trading account with one broker, with that मतलब जिसके पास demat and trading उसको बोलते हैं broker, ठीक है। जिसके पास saving account रहता है उसको बोलते हैं bank, समझो ये सब term समझो, ठीक है। With whom we are just opening this demat and trading account, they are called as brokers, ठीक है। Try to understand, ICICI bank अलग है और ICICI का broking firm अलग है, उसको बोलते हैं ICICI securities। ठीक है।
Fine, but normally the preferred combination is what? Just open a demat and trading account with the one broker and saving bank. अगर तुझे चाहिए जिसमें कौन? अगर जिधर जिओ बैंक में चाहिए उधर कौन? ठीक है उसको just link करना रहता है ये account के साथ. ठीक है. Otherwise you may have option कि ये तीनों का तीनों I can just open with one firm only. मतलब let's say if I just open account with ICICI. तो बोलेगा जस्ट तेरे को बैंक में मैं अकाउंट खोल के देगा और ये आईसीआईसीआई थ्रू सिक्योरिटी के थ्रू आई विल जस्ट गिव यू द डीमैट एंड ट्रेडिंग अकाउंट. मतलब ये तीनों एक के पास भी हो सकता है समझो. ठीक है तो देयर आर अदर पॉसिबिलिटीज. मतलब यू नो इफ यू वांट यू मे जस्ट ओपन द डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज और डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स और ब्रोकर्स. इफ यू वांट यू मे जस्ट कीप दिस टू इन वन दिस टू विद वन ब्रोकर एंड दिस विद अनदर बैंक तो भी चलेगा. अदरवाइज इफ यू वांट यू मे जस्ट कीप ऑल द थ्री विद वन. आर यू गेटिंग इट? ठीक है बट व्हाट आई नॉर्मली प्रेफर व्हाट आई नॉर्मली सजेस्ट टू पीपल इज दैट ठीक है जस्ट ओपन दिस टू डिमांड अकाउंट एंड ट्रेडिंग अकाउंट विद डिस्काउंट ब्रोकर. अभी ये भी एक कॉन्सेप्ट है डिस्काउंट ब्रोकर एंड नॉर्मल ब्रोकर दोनों में फर्क है. ठीक है तो व्हाट आई सजेस्ट इज दैट जस्ट ओपन दिस डिमांड एंड ट्रेडिंग अकाउंट विद डिस्काउंट ब्रोकर और ये जो तेरे को बैंक जो चाहिए जो तेरे को पसंद है जो तेरे पास है जो भी तेरे को मतलब अच्छा खासा है उसके बाद ओपन कर. आर यू गेटिंग इट? ठीक है अभी ब्रोकर्स में भी दो टाइप होते हैं डिस्काउंट ब्रोकर एंड दूसरे को क्या बोलते हैं भूल गया. आई विल से नॉर्मली ब्रोकर. ठीक है अभी मतलब जो आईसीआईसी सिक्योरिटीज एचडीएफसी सिक्योरिटीज ये सब लोग है ये ब्रोकर्स है एंड जो फाइव पैसा है देन जीरो डाय देन स्टॉक अप है दिस आर ऑल द डिस्काउंट ब्रोकर. डिस्काउंट ब्रोकर मतलब इन दोनों में फर्क क्या बताया डिस्काउंट ब्रोकर एंड ब्रोकर्स में. ठीक है डिस्काउंट ब्रोकर का जो भी चार्जेस रहता है मतलब सर्विस चार्जेस मतलब ब्रोकरेज जिसको बोलते हैं. ठीक है मतलब ये जो तू व्हाट इज द ट्रांजेक्शन यू आर डूइंग फॉर दिस सबसे देयर इज जस्ट चार्ज और ऐसा फोकट में तेरे को नहीं करके देंगे. ठीक है मतलब टू अपडेट योर डीमैट अकाउंट टू डू द ट्रेडिंग्स एंड ऑल. ठीक है सो दे विल चार्ज समथिंग व्हिच इज कॉल्ड द ब्रोकरेज. ठीक है सो दैट ब्रोकरेज विल बी लेस फॉर दिस डिस्काउंट ब्रोकर्स एंड दैट विल बी हाई फॉर दिस दिस नॉर्मल ब्रोकर्स. इनको क्या बोलते हैं भूल गया बट लेट्स सपोज फॉर द टाइम बीइंग ब्रोकर्स बोलते हैं like ICICI Securities security. हां इनका सर्विस भी थोड़ा ज्यादा रहता है. they will just give you the tips and all kinds of share buy करना and all. so that's why they just charge high and ये कुछ नहीं देते. so they just give मतलब discount. that's why they call the discount broker. इनका brokerage कम रहता है. are you getting it? ठीक है so these are two kind of brokers. अब discount broker में कौन-कौन आता है? ऐसे तो 5 पैसा आता है, Zerodha आता है, then Angel Broking आता है, then Upstox आता है and likewise बहुत सारे. ठीक है आई प्रेफर दिस 5 पैसा बिकॉज़ इनका सर्विस मुझे बहुत सही लगता है. ठीक है अकाउंट ओपनिंग इज फ्री. या कौन सा अकाउंट मतलब किधर ओपन करना दैट विल सो टॉक टू डोंट वरी. ठीक है दिस इज ऑल रिगार्डिंग द अकाउंट्स व्हिच यू रिक्वायर. डीमैट चाहिए, ट्रेडिंग चाहिए, एसबीआई चाहिए. डीमैट सिंपली इसमें जस्ट इट विल जस्ट शो द बैलेंस मतलब कितना शेयर्स है उस पर्टिकुलर कंपनी का. ठीक है ट्रेडिंग जिसके थ्रू एक्चुअल में ट्रेड होगा बाय एंड सेल होगा एंड सेविंग बैंक जिसके थ्रू एक्चुअल में पैसा मतलब अगर मैंने बाय किया है तो इधर से पैसा जाएगा अगर मैंने सेल किया शेयर कुछ तो इधर पैसा आएगा. ठीक है ठीक है दिस आर द थ्री अकाउंट्स व्हिच यू रिक्वायर. एनी डाउट? Any doubt regarding this accounts and all? Any doubt? No, sir. Okay, fine. So this is what we require. Okay. So आज अपने कुछ नहीं देखा. Simple. Just stock market, Sensex मतलब Nifty और Sensex क्या रहते हैं? Like you've seen. Sensex मतलब sensitive index जो 30 companies से बना and Nifty means what? National 50 जो 50 companies से बना है. ठीक है उसके बाद why do we require this? Because just to track a market. Market track करना तो अभी लोग track each and every company. अभी जैसे this particular tool है तो उससे समझेगा market आते के down. Keep in mind you can actually invest in Nifty as well as in Sensex. उस पे भी मतलब invest कर सकते हो. वो सब आई से देखेंगे don't worry. ठीक है that भी हो सकता है. Then we have seen regarding the stock market का timing कैसे है. इधर से किधर operate करता है and all. ठीक है and now we have seen which is the different accounts we require. ठीक है now we just talk little bit regarding the discount broker and I'll just talk discount broker. ठीक है अभी डिस्काउंट ब्रोकर्स रहते हैं ना अभी इसमें ना मतलब व्हेन यू आर ओपनिंग द अकाउंट विद द डिस्काउंट ब्रोकर ना देयर आर डिफरेंट थिंग्स यू हैव टू सी डिफरेंट थिंग्स यू हैव टू सी. ठीक है थिंग इज दैट फर्स्ट ऑफ ऑल उसका अकाउंट ओपनिंग फीस वगैरह है कि नहीं कुछ अकाउंट ओपनिंग फीस वगैरह है. ठीक है उसके बाद यू टू चेक उसका एएमसी कितना एनुअल मेंटेनेंस चार्ज वगैरह कितना. ठीक है उसके बाद यू टू चेक उसका इंट्राडे का क्या बोलते हैं इंट्राडे वगैरह भी क्या है समझेगा आपको मैंने इंट्राडे का चार्जेस कितना है डिलीवरी का चार्जेस कितना है. उसके बाद एनुअल मेंटेनेंस चार्ज कितना है एनुअल मेंटेनेंस चार्ज कितना लेता है. ठीक है इज इट फ्री और देयर चार्जिंग समथिंग. ठीक है उसके बाद यू टू सी कि मतलब जो भी ट्रेडिंग करते हैं उसके लिए ब्रोकरेज चार्जेस कितने इंटरनल बिकॉज समटाइम्स सम ब्रोकर्स आर दे जस्ट टोल्ड यू दे जस्ट गिव द 0.3% ब्रोकरेज और 0.35% ब्रोकरेज. सम आर डिस्काउंट ट्रेडर्स लाइक 5% और दे से कि मतलब 0.3% मतलब क्या जितने अमाउंट का तो ट्रेड करना मतलब जैसे मैंने 1 लाख का ट्रेड किया तो उसके बाद 0.3% तेरा ब्रोकरेज जाएगा. आर यू गेटिंग इट? ठीक है सो देयर आर सम स्कीम रिगार्डिंग दैट डिपेंड्स ऑन ब्रोकरेज वो कैसे अप्लाई करते हैं
डिपेंड्स ऑन ब्रोकर्स और दिस पर्टिकुलर 5% ऑन, ठीक है. सो सम ब्रोकर्स आर देयर जस्ट से कि हां 0.3% ब्रोकरेज रहेगा, मतलब जितना तूने अमाउंट का ट्रांजैक्शन किया उसको 0.3%. सम आर राइट, तेरे को जितना मांगता है उतना कर, तू 1 लाख का कर, 100 का करा दो, 1 करोड़ का कर, मेरे को फर्क नहीं पड़ता. मेरा रेट फिक्स है 10 रुपीज, ठीक है. वी शुड जस्ट गो विद द 5 पैसा, दैट्स व्हाट आई लाइक रिगार्डिंग द 5 पैसा, ठीक है. इट्स जस्ट लाइक तेरे को 1 लाख का करना है, 100 का करना है, अदरवाइज तेरे को 1 करोड़ का करना है, जितना करना है कर, मेरा फिक्स चार्जेस 10%. ये परसेंटेज मेरे को पता नहीं, मैं 10 रुपीज पर क्या बोलते हैं ट्रेड लूंगा जैसे इंटरडे वगैरह, ठीक है. ठीक है, तो सम ब्रोकर था लाइक कि वो परसेंटेज में देते हैं, मतलब जितना तेरा अमाउंट बढ़ेगा उतना तेरा ये ब्रोकरेज बढ़ता है. बट ये आर लाइक फ्लैट, दिस इज कॉल्ड द फ्लैट ब्रोकरेज. तो जो करना है कर, अगर हाँ तूने 5 रुपए का शेयर एक भी बेचा रहेगा तो भी मैं तेरे को ब्रोकरेज 10 रुपए लगाएगा, ठीक है. अगर तूने 5 करोड़ के भी बेचे तो भी तेरे को 10 रुपए लगाएगा. Are you getting it? ठीक है, so this is all you have to see and you have to see, मतलब आप कौन से category में आते हो, मतलब which is actually preferable to you. Are you getting it? That is what you have to check and depending on that you have to choose this, you have to select this particular account. ठीक है, so normally I just advise people to go with the 5%. It's not कि मतलब मेरा है करके, because मेरा है इसके लिए तो मैं advise करूँगा, because I'm using this one. वो इसका service सही है और इसका जो app वगैरह जो भी develop किया वो मस्त है एकदम, मतलब I like it. मतलब what are that technical chart and all it gives. ठीक है, I like it. ठीक है, तो 5 पैसा मतलब अकाउंट ओपनिंग फीस फ्री है, मैं इनका एड भी कर रहा हूँ, इट्स नॉट की स्पॉन्सर, ये मेरा भी फायदा रहेगा. ठीक है, सो अकाउंट ओपनिंग फीस फ्री है, देन चार्जेस है एएमसी, कैसे पता है एएमसी, जस्ट लाइक जिस मंथ में तूने ट्रेड किया उसी मंथ का चार्ज लगेगा, अदरवाइज इफ यू डू नॉट ट्रेड तो एएमसी नहीं है, मतलब इफ यू डू नॉट ट्रेड इन ईयर तो फिर एएमसी कुछ नहीं जाएगा, मतलब ऐसा है. मतलब दे एक्चुअली एएमसी, मतलब देयर आर टू टाइप्स एक्चुअली, कि एनुअल मेंटेनेंस चार्ज, अभी इसमें एक्चुअली ये क्या करते हैं मंथली लेते हैं, डिपेंड्स ऑन मंथ, मतलब जो भी एनुअल था उन्होंने मंथ पे डिवाइड किया. ठीक है, इफ यू डू नॉट ट्रेड इन दैट मंथ तो वो मंथ का चार्जेस नहीं लगेगा, लाइक आई गेट इट. और एनुअल मतलब क्या रहता है, अगर ईयरली तूने कभी भी ट्रेड किया वो पूरा साल का चार्ज लेंगे. जो भी तू ट्रेड करेगा उसको 10 रुपीज लगेगा, खत्म. तो 1 लाख का करने से 100 का मतलब तेरे को जो मंगता है 10 रुपीज का, ये फ्लैट है. ठीक है, और इधर मतलब इफ आई जस्ट इंक्रीज अमाउंट तो इधर मेरा ब्रोकरेज भी बढ़ते जाएगा, बट इसमें कुछ नहीं है, इसमें 10 फ्लैट तो फ्लैट है. ठीक है, ठीक है. और ये कैसे, मतलब ये रिफरल वगैरह भी देते हैं, मतलब इफ यू समवन ओपन अकाउंट विद दिस, मतलब बाय यूजिंग योर रेफरल तो आपके अकाउंट में वो शेयर्स है तो पैसा डालते जाते हैं. ठीक है, सो दैट्स व्हाई लाइक दिस 5 पैसा. ठीक है, एंड इफ यू वांट टू ओपन अकाउंट विद द 5 पैसा यू कैन यूज माय रेफरल कोड सो दैट आई कैन गेट सम शेयर्स एंड द मनी, एंड दिस रेफरल कोड इज MAHE216. दिस इज माय रेफरल कोड. You can just note it down. If you want to just open the account, yeah, you can just do the survey. No problem, guys. It's not given 100%. Okay, this is what I'm using, so that's why I'm just confirm over this. So it's not service. मुझे पता है. ठीक है. So you can just open. Actually, I do have account with the 2 brokers, but this is what I like. मतलब I have another with the KC also. Kanthi and all, Ashok and all. But ये पसंद नहीं मुझे. Otherwise, I would have advised this one also. Okay, but 5% is the best one. उनका जो interface है, application है, buy sell का जो भी transaction का जो भी, वो बहुत smooth ही होता है. Getting it, okay? And what are the tips as well as the what you can say that charts and all everything they provide, it's fantastic, man. Okay, so that's why I go with the 5%. Okay, and if you want to open the account with the 5%, it's important that the account opening free. It is free, actually free. Ha! If you go with the 0 and all, unka gusto 300 rupees wagera charges wagera gusto. Iska ye free hai. Okay, so if you want to open account, I will suggest that my suggestion after all the call is yours. Okay, you can go with the 5%. And the referral code which you can use for opening the account is MAHE216. If you want, just please note this one. Okay, MAHE216. That is my referral code. Okay, इससे आपका कुछ फायदा नहीं होगा, but मेरा फायदा होगा. ठीक है, are you getting it? Okay, but you will get account at a free cost. मतलब free charge. मतलब वो charge नहीं लगेगा, वो है क्या? Freely account open होगा. Fine. So that is all regarding what we are seeing today. Simple. क्या-क्या देखा? Sensex Nifty देखा. उसके बाद timings देखे. And उसके बाद कौन से account चाहिए वो रुकना देगा. खत्म. ठीक है, 10:20 हो गया, लास्ट 10 मिनट्स फॉर द डाउट सेशन. चलो, सो नाउ द सेशन इज ओपन फॉर यू, फोरम इज ओपन फॉर यू. हेलो सर. हेलो, हां बोलो. इन द स्टार्टिंग वी सॉ दैट द प्राइस ऑफ सेंसेक्स इज 55 और 56,000 समथिंग. दैट्स द price of and I mean just one share or is it something else? No, no, as I told, it's just cumulative of the 50 shares. Sorry, if it is a Sensex, then it is a 30, and if it is a Nifty, then it's of 50 companies.
फ्लोटिंग कंपनीज के ऊपर वो फॉर्मूला लगाते हैं उनके प्राइस के ऊपर एंड दिस इज व्हाट दे कम अप विद गेटिंग इट सो फॉर बाइंग वन शेयर वी हैव टू pay that much amount or no. Once again, this is for the entire market. Okay, if you want to buy the particular share, this is if you want to buy for a TCS, then I will just go for TCS ka bhi share. If I go for a TCS, Tata Consulting Services. Okay, now. And then now this is, as I told, census view of the overall market ka performance ke liye, just to know, because I cannot check each and every company, na 5,000 company ke liye check karega. ठीक है तो सेंसेक्स एंड निफ्टी दे आर दो की मार्केट का ऐसा परफॉर्म कर रहा है नॉट की इंडिविजुअल कंपनी समझ में आ रहा है क्या ठीक है सो दैट्स व्हाई दे डू हैव द डिफरेंट कंपनी मतलब एज आई इन मार्केट का इफेक्ट द कंपनीज आर फॉर द डिफरेंट सेक्टर्स होते हैं यहां यू कैन जस्ट सी इट इज अ निफ्टी एक्चुअली आप चेंज कर सकते हो ये देखो इधर डिफरेंट से मतलब ये रहेंगे निफ्टी 50 इंडेक्स 50 मिड कैप बहुत सारे ये सब बाद में बताऊंगा ये सब क्या है ऐसा का ये सेक्टर्स है ऑटो सेक्टर बैंकिंग सेक्टर एनर्जी सेक्टर फाइनेंस सेक्टर एफएमसीजी आईटी मीडिया मेटल बहुत दुनिया भर के ठीक है तो जो भी वो सेक्टर से अच्छे अच्छे कंपनी है दैट विल कम ओवर हियर अभी टाटा स्टील सब स्टील से ओएनजीसी वगैरह सब पेट्रोलियम से वगैरह आईओसी पेट्रोलियम से देन एनटीपीसी पावर सेक्टर से बजाज फाइनेंस नॉन बैंकिंग से एसबीआई बैंकिंग से लाइक वाइज ठीक है सो वो जो भी मतलब अच्छे शेयर से वो विल बी एंड बिकॉज ऑफ इनका जो शेयर प्राइस वगैरह रहेगा उसको ऊपर एक फॉर्मूला लगा के दे जस्ट कैलकुलेट वन नंबर व्हिच इज कॉल्ड द निफ्टी इट शुड गिव द आईडिया कि मार्केट अच्छा कर रहा है कि बुरा कर रहा है समझा नॉट द पर्टिकुलर कंपनी अंडरस्टूड यस सर एनी अदर डाउट सर ये आज अपने पास